हेलो फ्रेंड, आपके पास Realme 50X 5G फ़ोन है। उसमें आप रिंगटोन लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे, तो इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन कर लेना है। मोबाइल सेटिंग ओपन हो जाने के बाद फिर नीचे आ जाना है। नीचे आएंगे तो यहाँ लिखा होगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद फिर नीचे आ जाना है। नीचे लिखा होगा फ़ोन रिंगटोन, फ़ोन रिंगटोन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे लिख के आ जाएगा क्लासिक, क्लासिक पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लासिक पे क्लिक कर देते हैं, जिनमें से जो रिंगटोन आपको अच्छी लगे उस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर देते तो आपके में किसी की भी इनकमिंग कॉल आएगी तो यही रिंगटोन आपके में बजेगी। तो इस प्रकार आप भी अपने मोबाइल में रिंगटोन लगा सकते हैं। तो फ्रेंड, हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। यदि हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।